ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਰੈਸਕਿਊ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ 3 ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਰੈਸਕਿਊ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ ਹੈ ਟਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ 41 ਮਜ਼ਦੂਰ ਫਸੇ ਹੋਏ ਨੇ 17 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਉੱਥੇ ਫਸੇ ਹੋਏ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜਾਰੀ ਹੈ ਇਹ ਖਬਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਟਨਲ ਜਦੋਂ ਸੁਰੰਗਾਂ ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਪਸੀਨਾ ਉੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਉਸ ਟਨਲ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਇਹ ਅਜਿਹਾ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਫ ਰਿਸਕ ਹੋਵੇ ਜਾਨ ਦਾ ਜੋਖਿਮ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਇਹ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹਰ ਇੱਕ ਅਪਡੇਟ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਟਨਲ ਜਦੋਂ ਇਹ ਟਨਲ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਗੇ ਉੱਤਰਕਾਸ਼ੀ ਦੀ ਇਸ ਟਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਣਗੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਚੇਤੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹੇਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ 41 ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੇ ਕਰੀਬ 17 ਦਿਨ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢੇ ਹੋਣਗੇ ਇਸ ਟਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਪਡੇਟ ਹੈ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿੱਤ ਗਈ ਹੈ अपडेट यह है कि मजदूरों को कढ़ने का सिलसिला शुरू हो चुके और हुण तक साडे कोल जानकारी यह भी है कि सारे मजदूर बिल्कुल सुरक्षित ने 41 एंबूलेंस सवेर दियां ही उत्थे रेडी रखियां गईयां सी एक एक करके जिहड़े मजदूर ने उन्होंने बाहर कढ़ के उत्थे पहुंचाया जाएगा काबिले गौर यह भी खबर है इस समय जो अहम है बाहर आ रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल ईजिली अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कितने आ चुके हैं अभी तक अभी 2-3 आदमी बाहर आ रहे हैं 2-3 आ चुके हैं फर्स्ट क्लास है बिल्कुल मस्त है हम तुम जैसे ही है कोई टेंशन नहीं है तो क्या डॉक्टर्स उनका मेडिकल चेकअप कर रहे हैं पूरा सेटअप सेट है बेडिंग भी लग कर दिया वहाँ पे डॉक्टर्स भी है सभी चीज फैसिलिटी फुल है नो प्रॉब्लम जी आपके हिसाब से कितना लगभग एक वर्कर को निकालने में समय लग रहा है सर मोस्टली 15 मिनट मतलब 60 मीटर का डिस्टेंस है सर उसे आने में कितना टाइम लग सकता है इतना बस ज्यादा वो नहीं है उसके अंदर ओके जिन्होंने इस महान कारनामे को कर दिखाया कितने मजदूर बाहर निकल चुके हैं अभी तक 4 आदमी बाहर निकल चुका है ठीक है अब तक 7 खबर आ रही है मेरे पास अंदर से अभी मेरे आने के बाद आया होगा लोग 3 लोग ठीक है आप अब मजदूरों का आना जाना बिल्कुल सरल हो चुका है बिल्कुल आराम से आप लोग खुश हैं बिल्कुल बहुत खुश है बहुत खुश है वेरी गुड तो उम्मीद की जा रही थी कि दिन के समय दोपहर के समय हो जाएंगे हालांकि समा होर लग गया क्योंकि बिल्कुल जी आखिरी की 14-15 मीटर की जी तुम कह सकते हो खुदाई है तो वह बिल्कुल हाथों के नाल करनी पई है पहला मशीनों के जरिए पूरी सुरंग के पहुंच करने की कोशिश हो रही थी पूरा मामला की वह भी लगातार तुहाडे तक पहुंचाते रहेंगे 12 नवंबर का दिन जो पूरा देश दिवाली खुशियां मना रहा है उस दिन यह हादसा वापरिया तो उस दिन यह हादसा वापरिया जिस दिन दिवाली का दिन सी ਤਾਂ ਕਰੀਬ 41 ਮਜ਼ਦੂਰ ਅੰਦਰ ਫਸ ਗਏ ਸਨ ਇਹ ਪੂਰੀ ਟਨਲ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਟਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਟਨਲ ਬਹੁਤ ਕਈ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੰਬੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਰੀਬ 600-700 ਮੀਟਰ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪੂਰਾ ਮਲਬਾ ਇੱਕ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ ਡਿੱਗ ਗਿਆ 70 ਮੀਟਰ ਲੰਬੀ ਇੱਕ ਮਲਬੇ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਬਣ ਗਈ ਟੋਟਲ 70 ਮੀਟਰ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਪੂਰਾ ਮਲਬਾ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਮਲਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਟਾਉਣ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗਿਆ ਕਰੀਬ 17 ਦਿਨ ਕਾਬਲੇ ਗੌਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਣਕਾਰ ਨੇ ਐਕਸਪਰਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਸੱਦ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਉੱਥੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਲਪ ਲਈ ਜਾ ਰਹੀ ਟੋਟਲ ਹੱਥ ਪਾਈਪ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਮੈਨੂਅਲੀ ਕੰਮ ਜੀ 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 ਕਿੰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਥਾ ਇਹ ਕੰਮ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤਾਂ ਹੈ ਸਰ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਸਮੇਂ ਪਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਹੀਂ ਥਾ ਅੱਛਾ ਆਪਕੋ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਮਿਹਨਤ ਰੰਗ ਲਾਈ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਰੰਗ ਲਾਈ ਹੈ ਔਰ ਕਿੰਨਾ ਫੀਕਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜਬ ਪਾਈਪ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕੈਨ ਯੂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਦਿਸ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਸਰ सर दिस इज वेरी बिग सक्सेस सर दिक्कत तो आती रहती है लोहा सरिया जो भी आया सब कटा है और सब निकला है सब कुछ सक्सेसफुल हो गया सर You can say something, sir. So the first 3 people just started to come out, and it's going to go smoothly forward now. That's what I'm going to say. Okay. How many laborers? 3 out so far. Yes, sir. ਪਰ ਰੈਸਕਿਊ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੰਪਲੀਟ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਸਮੇਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਭਾਈ ਕੁਝ ਪਾਈਪ ਦੇ ਅੰਦਰ ਘੁਸ ਕੇ ਆਪ ਲੋਕੋ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜੀ ਹਾਂ ਜਿੱਤਾਂ ਲਈ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਕਿਹਸਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਸਰੀ ਪੀਪਲ ਸਟਾਰਟਡ ਕਮਿੰਗ ਆਊਟ ਐਂਡ ਨਾਓ ਵੀ ਯੂ ਕੈਨ ਸੇ ਇਟਸ ਵਰਚੁਅਲੀ ਓਵਰ ਲੈਟਸ ਸੀ ਓਕੇ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਲਿਵ 3 ਆਊਟ ਆਲਰੇਡੀ 3 ਐਂਡ 3 ਆਊਟ ਆਲਰੇਡੀ
and they're coming out gradually now. All the member of rescue team is very happy, sir. Yes. And you, sir. Yes, sir. From the first day, I am taking your bite. That's why I want to. I want to. You can speak something. सब स्ट्रांग है, बढ़िया है, मजे बिल्कुल सब फिट। अच्छा, उन लोगों ने धन्यवाद किया आप लोगों और गले मिल लेते यार होता हमसे, सब बड़े हाँ स्वागत पूरा। लेकिन आपका काम काफी सबसे ज्यादा मुश्किल काम था, हाथों से आप लोगों ने सारा मलबा निकाला, इस पर क्या कहेंगे, कितना मुश्किल था? देखो जी मुश्किल तो है, फिर भी इतने आदमियों की जान तो बचानी है। आप क्या कहेंगे, अपना नाम बताइए, आप क्या कहेंगे? रामदास सर बोलिए, आप बोलिए, ये बताइए कि आपको कैसा महसूस हो रहा है, आप लोगों ने काम किया उसके बाद आज 41 मजदूर बाहर से। सर 100% सब लोग काम किया, गवर्नमेंट की तरफ से, पुलिस डिपार्टमेंट, डीएम सर, सब लोग काम किया, मैं ये लोग भी काम किया। आप सुपरवाइजर हैं? नहीं हम नहीं है, हम कंपनी का एक्चुअल नवयुग कंपनी का, कंपनी भी बहुत सफर के इस चीज में, इतना मिशनरी मंगाया आप लोग देख रहे कि नहीं, बाहर से इतना मिशन नहीं रहा है, सब ठीक है। अच्छा ये बताइए जो लोग बाहर आए, आ जाएगा एक दो घंटे में आ जाएगा। अच्छा उनकी तबीयत कैसी है, आप लोगों से बोला? तबीयत 100% फिट है, नो प्रॉब्लम, सबका फिट है, सब फिट है, फर्स्ट सब 100% फिट है, एक दो घंटे में सब लोग आ जाएगा। ओके और कुछ नहीं है ना, पहाड़ों पर नीचे भागना पड़ रहा है ना भाई, इस समय एक और खबर है कि पांच टोटल मजदूर हूं तक पांच बाहर आ चुके हैं, हूं तक चार से एक और मजदूर नु बाहर कढ़ लिया गया, रेस्क्यू कर लिया गया, कुछ तस्वीरें भी साडे कोल पहुंच रही ने, वो भी तुहाडे तक पहुंचा रहे हैं। प्राइम टाइम दे विच अज जिक्र उत्तरकाशी उत्तराखंड दे विच जो पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन पिछले 17 दिनों तो जारी है, उस रेस्क्यू ऑपरेशन दी फाइनल तस्वीर इस समय तुहाडी टीवी स्क्रीन दे उत्ते, इंतजार जो पूरा देश कर रहा है कि जिंदगियां जिहड़ियां 41-17 दिनों तो उत्थे फसिया हुई हैं, उन्होंने सुरक्षित बाहर कढ़िया जाए, और यह राहत की गल और बहुत वड्डी राहत की गल है कि ना सिर्फ बाहर कढ़िया जा रहा बल्कि वो पूरी तरह के ना फिट भी ने जो दसिया जा रहा फिलहाल, फिर भी उन्होंने एक तुसी कह सकते हो प्रिकॉशन के तौर के उत्ते जरूर रखा जाएगा, जिहड़े डॉक्टर्स की उत्थे टीम है वो भी उन्हों की जांच जरूर कर रहे हैं। असं एक ग्राफिक्स के जरिए भी तुहाडी टीवी स्क्रीन के उत्ते दिखा रहे हैं कि किस तरीके दे नाल ये पूरी सुरंग जिहड़ी अंदर जिहड़े मजदूर फस गए सी, तुहाडी टीवी स्क्रीन के उत्ते सज्जे पासे जिहड़े असीं ग्राफिक्स के जरिए दिखा रहे हैं मजदूर जिवें अंदर फसे सी, उस तो बाद जिहड़ी सिलक्यारा सुरंग है उस दे विच करीब 70 मीटर का पूरा मलबा डिग गया पहाड़ तो, और सुरंग धस गई उस थान तो करीब करीब 70 मीटर तक, तो उस 70 मीटर नूं पार करन दे विच 17 दिन का समा लग गया, हुण भी एक पाइप के जरिए उत्थे तक पहुंचे ने, पहला जिहड़ी मशीन सी उस मशीन के जरिए करीब करीब 60 मीटर मलबे के अंदर तक वो पाइप चली गई, 46 मीटर मशीन के नाल खुदाई हो गई, बाकी जिहड़ी 14 मीटर की खुदाई सी पिछले तुसीं कह सकते हो कि 2-3 दिन उस दे विच ही लगे ने क्योंकि बिल्कुल हत्थां दे नाल खुदाई करनी पई, बहुत सेंसिटिव पूरा वो एरिया हो चुकिया सी, कोई गलती ना सिर्फ जिहड़े अंदर मजदूर ने उन्हां दी जिंदगी ते भारी पै सकदी सी बल्कि जिहड़े पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन दे विच लगे सी उस पाइप दे अंदर जाके खुदाई करन दे विच लगे हुए सी उन्हां नूं भी दिक्कत कर सकदी सी। कुछ भी पर्पस आदि चढ़ाएंगे और चलो जाकर फिर वो लोग देखेंगे तनी आंख में, हम लोग तो हम करेंगे, आप जहाँ जहाँ गच्छे हैं मच्छे हैं सब हम कर लेंगे, जो फल फल सब से चढ़ाएंगे इसे करेंगे, अब वही बात है और तो मदद के ठीक निकालना आप चाह रहे हैं कि ये ठीक है आपको ये सब किए हैं ना, आप उसके चलते आप लोग को कर रहे हैं सर, तो ही लोकल ने कर रहे हैं तो निकल रहे हैं तो ठीक अच्छी बात है, हमारा बेटा को लखेल कर जाओ, हाँ ठीक बहुत अच्छे की बात है, सब क्या है एक जन के नहीं सबका है, सबके दुआ से निकल जाओ, भगवान के दुआ से निकल जाओ। जिहड़े मजदूर बाहर निकले ने उन्होंने भी असी गलबात जिहड़ी उत्थे टीम है मीडिया की उन्होंने गलबात करने की कोशिश की, वह भी तस्वीरां और वो इस समय की फील कर रहे हैं किस तरीके महसूस कर रहे हैं क्योंकि एक नवी जिंदगी उन्होंने मिली है, तो जिहड़ी पाइप जिस दे जरिए अंदर गए थे उस तो बाद उस पाइप के जरिए बाहर अभी 8 मजदूर निकल चुके हैं और लगातार काम चल रहा है बाहर निकालने का, और चार चार करके मजदूर एक साथ आ रहे हैं, किसी की तबीयत ज्यादा नहीं, सब फिट हैं,
ये भगवान की कृपा से, बाबा भोगना की कृपा से सब स्वस्थ हैं और बढ़िया तरह इनका स्वास्थ्य परीक्षण हो रहा है और एक एक कर इनको रवाना किया जाएगा हॉस्पिटल के लिए। सर आगे कहां ले जाया जाएगा और क्या प्रक्रिया होगी? अभी आगे की प्रक्रिया बता देंगे, अभी माननीय मुख्यमंत्री जी भी यहां पर हैं, वो अभी विस्तार से बताएंगे। सारे निकल जाएंगे? हाँ, आधे घंटे के अंदर। हाँ जी, चलिए। तस्वीरां दे नाल नाल जिहड़े उत्थे लोक पहुंचे हुए ने और जिहड़े होर सियासी आगू भी कई पहुंच गए, उन्हां दे भी बयान असीं तुहानूं सुनवाउण दी कोशिश कर रहे हैं। इस समय उत्तराखंड दे उत्तराकाशी दे विच एक जश्न वाला माहौल तो लाजमी तौर पर है। इन्हां परिवारां दे लई, 41 मजदूरां दे लई, उन्हां दे रेस्क्यू दे विच लगी हुई पूरी टीम दे लई शायद अज दा दिन ही दिवाली वाला दिन है। बेशक 12 तरीक नूं ओह दिवाली वाले दिन उस थां दे उत्ते फस गए सी, पर कितने ना कितने परिवारों ने 16-17 दिन बहुत औखे कढ़े होने हैं और दिन रात दियां प्रार्थनावां और मेहनत पूरी टीम दी रंग लैके आई है। एक एक करके मजदूर बाहर आ रहे हैं, चार चार दे ग्रुप दे विच जिवें दस्सिया जा रहा सी मजदूर बाहर आ। जी सर, बहुत हिम्मत करके जा रहे हैं। वेल्डन भास्कर जवाज वेल्डन यार, कांग्रेट। अंदर कैसा लगा? बहुत बढ़िया। अंदर ज्यादा दिक्कत तो नहीं है ब्रीदिंग में? हमारा कंफर्टेबल था सिस्टम पूरा? चलो बहुत अच्छे। अंदर हवा आ रही है भास्कर? इसको हमारा बंदा आ रहा है, हमारा बंदा आ रहा है। पानी पानी जो टनल दे विचों कटे जा रहे ने मजदूर उसदियां तस्वीरां असीं तुहानूं दिखा रहे हैं कि किवें एक स्ट्रैचर दे उत्ते पा के जिस दे नीचे टायर लगे हुए ने ते रस्से दे नाल खिंचिया जा रहा है, तो मजदूर इस स्ट्रैचर के उत्ते लेट के जिहड़े अंदर फसे हुए सी उन्हां नूं बाहर कढ़िया जा रहा है। इस कोने के उत्ते खड़े होकर स्ट्रैचर नूं खिंचा जा रहा है। तस्वीरां दे विच जरिए तुसीं देख सकते हो कि एक रस्सा है जिसनों टीम खिंचण की कोशिश कर रही है और खिंच के बाहर कढ़िया जांदा है। स्ट्रैचर के उत्ते एक मजदूर है और मजदूर नूं जिहड़े उत्थे अंदर लोग मौजूद ने उन्हां नूं एक एक करके बाहर कढ़िया जा रहा है। तो पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन अपने बिल्कुल फाइनल स्टेज के उत्ते इस समय, इनफैक्ट कई जिहड़े उत्थे फसे हुए सी मजदूर उन्होंने लिए तो पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट भी कितना कितने हो चुका है। हुण तक 8 रेस्क्यू हो चुके, ऑपरेशन जिंदगी जितदा होया, एक पूरा टीम का जोश नजर आ रहा है। तो उत्तराकाशी उत्तराखंड दी तस्वीर और काबिले गौर है कि 12 तरीक नूं दिवाली वाले दिन सारे मजदूर उत्थे फसे सन। 70 मीटर का जिहड़ा पूरा मलबे की एक दीवार बन गई सी, उसनूं तोड़न दे लई उस मलबे की दीवार दे विचों एक पूरी सुरंग बनाउण दे विच ही करीब करीब 17 दिन लग गए। तो उत्थे दीआं तस्वीरां असीं तुहाडे तक पहुंचा रहे हैं और 41 टोटल लोग ने जिहड़े अंदर फसे हुए ने, उन्हां दे विच्चों 8 हुण तक रेस्क्यू कर ले गए ने। तुसीं कह सकदे हो कि 15-15 मिनट दे विच अपडेट हुंदा रहेगा अंकड़ा और
इस समय साढ़े को एक और जानकारी है कि टोटल 15 मजदूरों हूं तक बाहर कढ़िया जा चुके हैं। तो ऑपरेशन जिंदगी बिल्कुल अपने फाइनल स्टेज वाले पास अगे वधी हुई तो हूं तक 15 जिहड़े मजदूर ने उन्होंने रेस्क्यू कर लिया गया है। तो 41 मजदूरों के 15 रेस्क्यू कर लिया गया है और 26 मजदूर ही हूँ अंदर बचे ने जो फसे हुए ने एक एक करके उन्होंने बाहर कढ़िया जा रहा है। कोई कृपा नहीं है, बाबा कृपा है, सब पे आशीर्वाद। बस बोलो आप लोग बोलो आप क्या कहेंगे बताइए। सर हम तो सब पे यही कहेंगे कि बाबा। तो उत्तरकाशी उत्तराखंड जिथे पूरा घटनाक्रम वापरिया और उत्तराखंड जिहड़ी धरती है इसनों भी देवभूमि के तौर के उत्ते जाणिया जांदा है, इस करके जिक्र हो रहा है कि बाबा भोलेनाथ की बहुत कृपा हुई है। खैर प्रार्थनावां दा एक पासे दौर पूरा चलता रहा पिछले 17 दिन तक देश भर दे विच लोकां दे विच कि जिहड़े सुरक्षित मजदूर बाहर निकलन अपने परिवारों की कोल पहुंचन, ते दूजे पासे जिहड़ी टीम लगी हुई सी जिहड़े पूरे इंजीनियर्स ते होर मजदूर लगे हुए सन अपने साथियों नूं रेस्क्यू करन दे लई, उन्हां दी भी मेहनत किते ना किते सफल हुंदी हुई नजर आ रही है। और ये तस्वीर तुम दिखा रहे हैं जो मजदूर एक एक करके बाहर आ रहे हैं। हूँ तक टोटल 15 मजदूरों को रेस्क्यू किया जा चुके हैं। तो हूँ बाकी जेकर असी जिक्र करिए पिछे करीब करीब 25 तो 26 मजदूर ही ने और थोड़ी देर दे विच पूरा अंकड़ा 41 दा 41 क्योंकि जो जानकारी है कि उत्थे लगातार गलबात भी की जा रही थी और सारे मजदूर बिल्कुल सुरक्षित ने और उन्होंने हूँ रेस्क्यू किया जा रहा है बाहर जिवें जिवें आ रहे हैं। ना सिर्फ उन्होंने गलबात की जा रही है बल्कि डॉक्टर्स की निगरानी के भी उन्होंने रखा जा रहा है ताकि डॉक्टर्स देख सकन कि उन्होंने किसी तरह की कोई हेल्थ प्रॉब्लम तो नहीं है। खैर जश्न का माहौल है तो लड्डू वंडे जा रहे हैं। ऑपरेशन जिंदगी दे सक्सेसफुल होने के उत्ते लड्डुआ का भी इंतजाम हो गया, बनते भी सी अज के दिन क्योंकि 41 लोगों की जिंदगी 41 परिवार मजदूर भाई जो है आज सकुशल बाहर आए हैं बाबा भोलेनाथ की कृपा से और आज हम पुनः दिवाली मना रहे हैं उनकी खुशी में, जो है उनके बाहर आने की खुशी में। स्थानीय लोग हैं, मैं बड़कोट से हूँ, नगर पालिका बड़कोट से, और हम लोग जो है आज पुनः उनकी खुशी में जो आज दिवाली मना रहे हैं। दिवाली वाले दिन से वो अंतर है, अब दिवाली भी मनेगी छठ भी मनेगी, बिल्कुल सब कुछ अब एक साथ मनेगा, बिल्कुल जो है सारा बिल्कुल पूरा मजा आ गया। 41 लोग हमारे सकुशल बाहर आ गए, इससे बड़ी जो है कोई खुशी नहीं। स्वागत की पूरी तैयारियां हैं, पटाखे फोड़े जाएंगे, मिठाइयां आपके सामने बंट रही है, अभी जो है हर जगह पटाखे फोड़े जाएंगे।